दोस्तों ये लड़की कैंडी खा रही होती है और ये पागल लड़का कैंडी को छीनकर खाने लगता है, जिसे देखकर एक छोटा सा बच्चा मारने के लिए एक डंडा लेकर आता है। फिर वह पागल लड़का डंडे को छीनकर तोड़ देता है, जिससे कि लड़का रोने लगता है। फिर वह लड़की जाकर सारी बात अपने अंकल को बताती है। फिर उस लड़की के अंकल एक लकड़ी का टुकड़ा लेते हैं, फिर उसके ऊपर अपना कलाकारी करने लगते हैं। दोस्तों अंकल अंत में लकड़ी से जो चीज को बनाएंगे उसे देखने के बाद आपके पैरों तले जमीन खिसक जाएगी। लेकिन उसे देखने से पहले हे मेरे भोलेनाथ, जो भी बंदा इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करता है, प्लीज उसके माता पिता के जीवन में कोई भी संकट आने मत देना। और हाँ दोस्तों, इसी कसम मत समझ लेना, फिर आप बोलते हो भाई ने तो कसम दे दिया। दोस्तों अब जरा वीडियो की तरफ भी ध्यान देते हैं। इस बंदे ने लकड़ी से एक योद्धा को बनाया है, ले जाकर वो लड़की उस लड़के को दे आती है। वैसे दोस्तों आपके प्यारे अंकल का क्या नाम है, कमेंट बॉक्स में जरूर बताना।